Bismillahirrahmanirrahim। मेरा नाम मकसूद अहमद है, मैं लाहौर से आया हूँ और मेरे ये मोरों का मोरों का और पट्ठों का प्रॉब्लम था। मैंने ये 2 महीने से है, मैंने डॉक्टर से और लाहौर से भी, और मैं बाहर कुवैत में हूँ, मैंने उधर से भी इलाज करवाया लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। यहाँ मैं इनकी वीडियो देखी नेट पे, डॉक्टर साहब की, डॉक्टर आमर साहब की, तो फिर यहाँ आया, आके इनसे इलाज करवाया और मैं 3 सेशन हुए मेरे 3 दिन में। तो 3 दिन में मैंने 3 दिन के पास आया और अब मेरा इंशाल्लाह तकरीबन ये मेरा बाजू है, तकरीबन 70 से 80% 3 दिन के अंदर मुझे बेहतर लग रहा है। और मेरी दर्द जो थी गर्दन की दर्द बिल्कुल ठीक हो गई। और पट्ठों का खिंचाव है वो पहले से भी काफ़ी बेहतर है, लेकिन मैं बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ और ये बेहतर है इंशाल्लाह। और कोई भी आदमी इसको पट्ठों की तकलीफ़ है, इसके अलावा इसका कोई इलाज नहीं है। आप डॉक्टर के पास जाएँ, जहाँ मर्जी जाएँ, आप पहले चेक कर लें, आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये पट्ठों का, मोरों का जो इलाज है वो जो एडजस्टमेंट करके ही आएगा, दूसरी तरह नहीं आएगा। आप आएँ एक दफ़ा, आके चेक करें, देखें नहीं फ़र्क पड़ेगा तो फिर आप। शुक्रिया, थैंक यू, बहुत मेहरबानी, अस्सलाम वालेकुम।